अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज मैं आई हूँ नई रेसिपी के साथ, चिकन सूप की रेसिपी। सर्दी का मौसम शुरू हो रहा है, घर में बनाए आसानी से। आइए देखते कैसे बनेगा। मैंने कुकर लिया है, उसमें 1 चम्मच ऑयल डाला है। ऑयल को गर्म होने देंगे। हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। यहाँ पे हमने चिकन डाला है, 1 पाव चिकन है हमारा। हड्डियों के साथ लेंगे। अगर आप बोनलेस का बनाना चाहें तो बोनलेस का भी बना सकते हैं। हड्डियों का बनाएंगे तो ज़्यादा टेस्टी बनेगा। मैंने बोनलेस नहीं लिया है। यहाँ पे मैंने 1 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है, उसको भी डाल के भूनेंगे। हाई फ्लेम पे ही भूनेंगे इसको। यहाँ पे हमारा भुन गया है। यहाँ पे मैंने 1 प्याज डाली है, 3 से 4 तेज पत्ता डाला है। मसाले में मैंने सौंफ लिए पिसी हुई, नमक है, चिकन मसाला है, जीरा पाउडर है, काली मिर्ची है, गरम मसाला है। ये मसाला डाल के चलाएंगे इसको। अखनी तैयार करेंगे इसकी। अच्छे से भुन जाएगा ये। यहाँ पे मैंने पानी डाला है, 1 लीटर पानी डालेंगे इसमें। 1 लीटर पानी डाला है मैंने। कुकर का ढक्कन लगा देंगे, 3 से 4 सीटी लगाएंगे। यहाँ पे हमारी सीटी लग चुकी है। हम चिकन को निकाल लेंगे एक प्लेट में। सारा चिकन निकाल लेंगे एक प्लेट में। यहाँ पे मैंने सारा चिकन निकाल लिया एक प्लेट में। यहाँ पे निकाल लिया है।
फिर एक बर्तन ले लिया मैंने, उसमें छन्नी रखेंगे। जो हमने अखनी बनाई थी ना, उसको छान लेंगे, ताकि जो प्याज व्याज और जो भी मसाले हैं वो आए ना। इसको छान लेंगे। ये हमने छान लिया है सारा पानी। यहाँ पे मैंने चिकन ले लिया है। चिकन के हम रेशे कर लेंगे, हड्डी सारी अलग कर देंगे। चिकन के रेशे रेशे कर लेंगे हम। यहाँ पे मैंने सारे चिकन के ऐसे कर लूंगी। यहाँ पे हमने जो अखनी का पानी छाना था वो हमने बॉयल होने के लिए रखा है। जब तक हमारा बॉयल होता है अखनी। यहाँ पे मैंने जो चिकन रेशे करे थे वो डाल दिया है चिकन मैंने यहाँ पे। यहाँ पे मैंने कॉर्नफ्लोर डाला है। 4 चम्मच कॉर्नफ्लोर लिया था, उसमें पानी में डाल के घोल लिया था उसको। कॉर्नफ्लोर डालने से हमारा ये सूप गाढ़ा हो जाएगा, जैसे आप देख ही रहे हैं। यहाँ पे बॉयल आ चुका है। इसको कॉर्नफ्लोर को इसमें डालने के बाद में अच्छे से उबाल लेंगे, अच्छे से पका लेंगे इसको। ये देखिए गाढ़ा हो गया है हमारा ये। एक बार बना के जरूर देखें अपने घर में आप लोग। यहाँ पे मैंने एक अंडा लिया था, उसको भी डाल दिया है मैंने। अंदर अंडा डालने के बाद में उसको चलाएंगे। अच्छे से बॉयल आने देंगे उसको। जितना पकेगा उतना ही टेस्टी बनेगा ये। स्लो गैस पकाएंगे। यहाँ पे मैंने काली मिर्ची का पाउडर डाला है।
एक चम्मच डाला है मैंने काली मिर्ची का पाउडर। लाल मिर्ची का पाउडर डाला है 1 चम्मच। नमक तो मैंने पहले ही डाल दिया था, आप एक बार देख लें। और अगर आपको और तीखा चाहिए तो आप और डाल सकते हैं मिर्ची, काली मिर्ची। यहाँ पे मैंने कुटी हुई मिर्ची भी डाली है, आधा चम्मच। इन सबको डालने के बाद में अच्छे से चला लेंगे। ये हमारा अच्छे से बॉईल हो चुका है। सारी चीज अच्छे से मिक्स हो गई है इसमें। यहाँ पे मैंने चाट मसाला डाला है। 1 चम्मच चाट मसाला डाल के उसको भी अच्छे से चलाएंगे।